है और ये 99 रुपीज़ की है, यानी लगभग 100 रुपये की आपको ये 100 ml की सिरप पड़ जाती है। अब बात करते हैं कि ये किस टाइप की प्रॉब्लम्स को ट्रीट करने में हेल्पफुल है, इसमें कौन कौन से इंग्रेडिएंट्स पाए जाते हैं। सो गाइस, ये आपको फास्ट रिलीफ दिलाती है। हर्बल कफ रेमेडी जो है, डाबर हनी टेस्ट हर्बल कफ रेमेडी जो है वो फास्ट रिलीफ दिलाती है। नॉन रॉसी फॉर्मूला है इसमें बताया गया है। और ये जो है तुलसी, मुलेठी एंड बनाफसा जैसी चीज़ों से मिलकर बनी है। और अगर हम इसके यूज़ की बात करें तो गाइस, जो चिल्ड्रन हैं उन्हें जो है 1 टीस्पून दिन में 3 से 4 टाइम लेना है, और जो अडल्ट हैं उन्हें 2 टीस्पून 3 to 4 टाइम्स आ डे लेना है। यानी अगर आप अपने बच्चों को दे रहे हैं तो ये आपको सिर्फ 1 चम्मच ही देना है दिन में 3 बार, और अगर आप अडल्ट को दे रहे हैं तो आपको 2 चम्मच लेना है दिन में 3 से 4 बार। सो गाइस,